हेलो दगड़ियों, सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार, प्रणाम और फिर से गुड मॉर्निंग। तो दोस्तों, मैं हूं अभी हल्द्वानी में और इस वक्त तो आया हूं अपने रूम में। और पिछले व्लॉग में आप लोगों ने देखा ही होगा कि मैं घर से आया था हल्द्वानी। तो पिछले व्लॉग में मैं जब घर से आया था दीदी के रूम पे, तो दीदी के रूम तक भी नहीं पहुंच पाया। मेरा फ़ोन बीच में ही बंद हो गया था, यानी बैटरी ख़त्म हो गई थी उसकी, तो बड़ी प्रॉब्लम हो गई थी मेरे को, जिस वजह से मैं ब्लॉग आगे को नहीं बना पाया। तो चले नए दिन की आज शुरुआत कर लेते हैं। और दोस्तों, यहाँ मेरे बहुत से काम हैं, गाड़ी की सर्विस भी करनी है और अपने दोस्त के पास जाना है और बुआ के पास भी मेरे को जाना है। और तो बहुत जल्द मेरे को लंबे टूर में भी जाना पड़ सकता है, तो उसकी भी प्लानिंग चल रही है मेरी। और वैसे तो मेरे ज़्यादातर व्लॉग पहाड़ के ही पसंद किए जाते हैं और मेरे को बहुत से लोगों ने बता रखा कि पहाड़ के व्लॉग्स बहुत अच्छे होते हैं। तो चलिए, आज के दिन मैं कहाँ कहाँ जाना मेरा हो पाता है वो देखते हैं। बुआ के पास भी जाना है और गाड़ी की सर्विस करनी है और सारे काम निपटाने। उसके बाद हम कहाँ का मेरा प्लान बनता है वो देखते हैं और उसके बाद बहुत जल्द पता चल जाएगा कि कहाँ की प्लानिंग हो रही है। ये तो भैया मैं पहुँच गया हूँ बुआ जी के वहाँ। प्रणाम। मेरे को बहुत टाइम हो गया बुआ करने मिली, आज बुआ का दर्शन कर लियो। नवरात्रि तुमको बधाई नहीं दी, शायद मेरी बधाई हो तुमको कहीं। धन्यवाद। और तो बोलना से मैं वीडियो ये फंस गया। चलो आज बुआ के यहाँ देख लेते हैं कुछ बना रही है स्पेशल। वाह, ये देखो भैया, पनीर बन रहा है। तो यार बुआ जी यहाँ मेरा आने का मकसद ये, बुआ जी के लिए जो खाम लग रहा है ये लीजिए, इसमें मैं तुम्हारे लिए ज़रा कुछ लेके आया था। क्या लेके आए हैं? तो भैया सर्विसिंग के पास में पहुंच गया हूँ। ये गाड़ी मेरी सर्विस होने लग गई है। ये तो सामने ये वाली मेरी गाड़ी लगी है और सामने वाली किसी और भैया की है। तो चलो फटाफट से वेट करते हैं, 1 घंटे का टाइम लगने वाला है बोल रहे हैं। उसके बाद चलते हैं यहाँ से। बाहर ही कर दो यार भैया। ये आ गई हमारी गाड़ी, सर्विस हो गई। तो चलो यार, बाइक तो सर्विस हो गई है अपनी, चकाचक हो चुकी है। ये देखो, आप जा सकते हैं हम कहीं भी लंबे रूट में या फिर लोकल में जाने के लिए सही रहता है। भाई गाड़ी को भी सर्विस ज़रूर चाहिए। चलते हैं उद्दू के पास। वो देखो यहीं से दिख गया हो, मेरे आने की प्रतीक्षा में पहले से ही है। वाह, यहाँ क्या कर रहा है? क्या कर रहा है? किसी भाग रहा है? रुक जा, मैं तेरे छोड़ूंगा नहीं। तो भैया जी बाइक की सर्विस करा के मैं आ गया हूँ दीदी के रूम पर। और उदित है अंदर खेल रहा, और ये फौजी जी को देखो। और देखते हैं कुछ खाने की व्यवस्था यहाँ है क्या। दीदी के वहाँ सोफे से भूखा हूँ यार, और कुछ खाने पीने का नाम नहीं है। और सुबह सुबह चला गया था बाइक सर्विस करने 9 साढ़े 9 बजे, और नाश्ता भी नहीं किया है यार। और सीधे मैंने सोचा खाना ही खाऊंगा फिर। और फौजी जी के वहाँ आया हूँ, क्या है खाने में देख लेते हैं इनका। ये तो खाली बर्तन है, चावल और इसमें दाल होगी फिर। और तो फिलहाल ये खा लेते हैं, ठीक है। अंगूर। तो इसने अपना वेशभूषा कैसा बना रखा है ये देखो। वाह, ये क्या तेरी पूंछ है क्या? हाँ? अबे ये नौटंकी बाज क्यों बन गया तू? ये क्या है? ये केप, ये मेरा नया स्टाइल है। मेरा स्टाइल है? हाँ? और गाइस, दीदी के वहाँ मैं जब पिछली बार आया था तो ये खेत पूरे खाली थे। इस बार देखो इसमें गेहूँ इतने बड़े हो रखे हैं। हमारे घर के गेहूँ तो छोटे हुए हैं, लेकिन ये बड़े हुए हैं। और इस साइड गोभी, बीच वाला एरिया खाली है आई थिंक। नहीं, बीच में भी कुछ लगा रखा है, और इस साइड भी गोभी है। मामू को बना दो बिल्ली। तो गाइस, दर्शकों को मामू भी आया था। तो गाइस, मामू में छत में आए हैं और देखो बादल भी अच्छा लगता है और सन छुप रहा है। क्या बोलते हैं इंग्लिश में? ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, कभी नॉर्थ भी कहते हैं, कभी साउथ भी कहते हैं। तो गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक
और सब्सक्राइब करना। और उसमें उसके बगल में एक घंटा भी जाएगा और 1 घंटा पर बता देना। उसके लिए बाय और गुड बाय। One specific frequency.